अगर आज का आपने प्रोपेगेंडा मीडिया देखा हो या आज का अखबार आपने पढ़ा हो तो आपने ये टॉप न्यूज जरूर देखा होगा, पढ़ा होगा। इबोला क्राइसिस, इंडिया अफ्रीका दिल्ली समिट पोस्टपोन। मतलब ऐसे कि लगता है कोई नया भूत आ गया, बहुत बड़ा भूत आ गया। और जिसके चलते अगर अफ्रीका से लोग यहाँ आ जाएंगे तो अपने साथ उस भूत को कैरी करके हवाई जहाज से लेके आएंगे और उसके बाद पूरे देश में फैल जाएगा और सबका जीना हराम कर देगा। इससे तो यही प्रतीत होता है। तो जाहिर सी बात है, आप जानना चाहेंगे कि इसके पीछे का सच क्या है। मैंने आपको पहले भी बताया है और सालों साल से बताता आ रहा हूं, जिस प्रकार हर हफ्ते सिनेमा हॉल में पोस्टर बदल जाता है, उसमें एक्टर एक्ट्रेस के शक्लें बदल जाती हैं, लेकिन कहानी वही सही सेम। वो एक हीरो, एक हीरोइन, एक विलेन और एक ड्रामा। तो उसी प्रकार यहाँ पे सिर्फ नाम बदल जाते हैं। कभी इबोला, कभी थोड़े दिन पहले की बात है, इलेक्शन से पहले वो नीपा था। याद कीजिए, वो कोरोना का खेल जब चल रहा था तो किस प्रकार प्रोपेगेंडा मीडिया में बार बार चला चला के आपको इतना डरा दिया था कि आपने अपना सारा काम छोड़ के घर के दीवार दरवाजे के अंदर बंद करके, खिड़की बंद करके घर में दुबक के बैठ गए। और इतना ही नहीं, वो खतरनाक 2 कोविड के वैक्सीन भी लगा लिया, जिसका अभी भी आप साइड इफेक्ट झेल रहे हैं। अगर अभी भी आप जिंदा हैं तो कुल काफी लोग तो मर ही गए। सडन हार्ट अटैक, कार्डियक अरेस्ट, ये सारी चीज आपने देखा अपनी आंखों के सामने। और अब तो सिद्ध हो गया है और कई देशों के कोर्ट्स इंक्लूडिंग भारत के सुप्रीम कोर्ट ने भी ये माना कि ये कोविड वैक्सीन की वजह से ही जो दुष्प्रभाव लोगों में आए हैं वो अभी एक्सेप्ट हो गया है और ये कोविड की वैक्सीन बैन भी हो चुके हैं। तो अब कोविड का जो एक्सपोज हो चुका है, तो ये खेल दोबारा चालू करने के लिए कोई नया हीरो या नया विलन पकड़ना पड़ेगा। तो फिलहाल तो नाम है इबोला। आप देखेंगे कि जितना सारा खेल पिछले कुछ सालों में हुआ है, पिछले 10 साल का आप ट्रैक रिकॉर्ड देखिए, सब में एक बात कॉमन है कि उस वायरस के अटैक के बाद उसको बुखार चढ़ जाएगा, उसको रेस्पिरेटरी डिस्ट्रेस आ जाएगा, उसका SpO2 कम हो जाएगा और उसके बॉडी में एक हो जाएगा। ये सारे सिम्टम्स होंगे। ये सारे सिम्टम्स कहते हैं इसे ILI, इन्फ्लुएंजा लाइक इलनेस। इन्फ्लुएंजा लाइक इलनेस है ये, जिसे खांसी जुकाम बुखार हम कहते हैं। बचपन से ही हम सबने इसको देखा है, इसे जिया है। लेकिन हर साल खांसी जुकाम बुखार को एक नया नाम देते हैं। तो जैसे अभी इबोला देने की कोशिश की गई है, करें अब तो ये इबोला आ गया जिसकी वैक्सीन बनाने की बात करेंगे और एक मौका मिल जाएगा वैक्सीन को, इबोला के वैक्सीन के नाम पे देश का बहुत सारा पैसा इधर से उधर कर दिया जाए। और वो जो वैक्सीन आएगा उसका एक ही मकसद है, जैसे कि होता है, दैट इज इंसान को और बीमार कर दो और मजबूर कर दो और हो सके तो स्लो पॉइजन। और ये सारा जो मैं बता रहा हूँ इसके सारे सबूत मैंने इस किताब में दे दिए हैं। और ये किताब आप कहीं से भी खरीद सकते हैं, वर्ल्ड वाइड अवेलेबल है। गूगल बुक्स में है, एप्पल बुक्स में है, अमेजन में है, फ्लिपकार्ट में है, मीशो में है और मेरे वेबसाइट में भी ये बुक अवेलेबल है। और इस बुक के पहले पन्ने में एक पोस्टर है, इसमें 70 लाख का चैलेंज भी हमने दिया है। बोलने का मतलब यह है कि जो सारी बातें मैं आपको बता रहा हूँ या जो सारी बात सबूत मैंने दिया है, कोई अगर मुझे गलत साबित करेगा उन तर्जों पे, तो 70 लाख मैं आपको इनाम में दूंगा, 70 लाख। तो एक तरफ ये प्रोपेगेंडा मीडिया जो सिर्फ एक झूठ को फैला रही है, खांसी जुकाम बुखार का एक नया नया नाम बता रही है, और दूसरी तरफ मैं सबूतों के साथ बात कर रहा हूँ। जिस तरह के सबूत मैं दे रहा हूँ, क्या इस तरह के एक भी सबूत इन्होंने दिए? क्या दे सकते हैं? क्या आप मांग सकते हैं? जाहिर सी बात नहीं। तो यहाँ करना क्या होगा? यहाँ करना सिर्फ इतना होगा कि अपने आप को अपग्रेड करना होगा। ये पता लगाने के लिए कौन सही बोल रहा है कौन गलत, अब ये देखिए कौन सबूत दे रहा है कौन सबूत नहीं दे रहा है। कोई एक झूठ को हजारों लोग बोल सकते हैं, लेकिन बोलने से वो सच दिख सकता है लेकिन सच बन नहीं सकता। सच वही होता है जिसका जो साबित किया जाए, सच वही होता है जो रिपीटेडली उसे प्रूव किया जाए। फॉर एग्जाम्पल मेडिकल जगत में सच क्या है? मान लो, इसे कहते हैं कॉच पोस्टुलेट। कॉच पोस्टुलेट जो अभी आप बता रहे हैं कि अफ्रीका का के डेलीगेट्स को का जो समिट को कैंसिल कर दिया, इस सोच से, इस भ्रम से कि वो डेलीगेट्स आएंगे उनमें से किसी को इबोला हो जाएगा तो उसके साथ जो लोग हैं भारत के उनको इबोला हो जाएगा। इज दैट ट्रू? तो ये चैलेंज मैं पहले भी देता आया हूँ, इवन हेल्थ मिनिस्ट्री को। उस वक्त के जो हेल्थ मिनिस्टर डॉक्टर हर्षवर्धन जी को भी मैंने चैलेंज दिया था जब वो कोरोना का खेल चल रहा था, कि आप मुझे किसी भी कोरोना के पेशेंट से बिठा दीजिए, मैं बैठने को तैयार हूँ और अभी इबोला के पेशेंट के साथ भी बैठने को तैयार हूँ। खांसी जुकाम बुखार हो सकता है, किसी की इम्यूनिटी पुअर अगर होगी तो उसको भी थोड़ा बहुत खांसी जुकाम बुखार आ ही सकता है, लेकिन वो इबोला ही है, वो कोविड नहीं है, वो H1N1 नहीं है, वो नीपा नहीं है। ये डिफ्रेंशिएट करने का कौन सा आपके पास तरीका, कौन सा औजार है? आपको जान के हैरानी होगी, इस तरह का
कोई भी साइंटिफिक एविडेंस बेस्ड मेथड अभी तक धरातल में है ही नहीं। एक आरटीपीसीआर टेस्ट जरूर है जिसको बेस बना के बोल देते हैं कि बोला है, लेकिन उस टेस्ट की सच्चाई कई बार मैंने आपको डेमोन्स्ट्रेट करके किताबों में सबूत के रूप में दिया है कि वो टेस्ट कुछ इस प्रकार बना है कि मान लो उस टेस्ट से हम ये देखना चाहते हैं कि कितने हैं जो कोविड पॉजिटिव हैं, तो वो टेस्ट एक कॉइन टॉस की तरह है, एक डाइस की तरह है। 100 हेल्दी लोगों को ले लो, वो टेस्ट कराएंगे तो उनमें से 10 को वो टेस्ट किट कोविड पॉजिटिव बताएगा, और सेम टेस्ट वी कैन डू फॉर इबोला, सेम वी कैन डू फॉर नीपा। तो वो एक रैंडम कॉइन टॉस की तरह कुछ भी आंसर देगा, जिसको पॉजिटिव बताया उसी सैंपल से उसी इंसान का दोबारा से उसी मशीन से टेस्ट कर देंगे तो दोबारा से उसका आंसर रिजल्ट चेंज। तो मैं आपको बताना ये चाह रहा हूं कि नाम बदल सकते हैं लेकिन स्क्रिप्ट वही लिखी गई है। उसी स्क्रिप्ट में नाम बदल के इस तरह से हेडलाइन बदले जा रहे हैं, और इस हेडलाइन के पीछे जो खेल है वो खेल सिर्फ और सिर्फ एक आम इंसान को और गरीब करेगा, उसे और मजबूर करेगा, उसे और बीमार करेगा, और उसे और गुलाम करेगा। इस गुलामी से बाहर निकलने का एक ही तरीका है कि आप एजुकेट होइए, आप सच को जानिए। प्रोपेगेंडा से बचने के लिए सिर्फ एक ही तरीका है, यू हैव टू अवेयर योरसेल्फ एंड यू हैव टू अवेयर द पीपल अराउंड यू। बड़ी से बड़ी बीमारी का आसान से आसान इलाज घर बैठे ही हो सकता है। अधिक जानकारी के लिए कांटेक्ट करें नियरेस्ट डॉक्टर BRC clinic@home।